आज के दिन 24 जुलाई को हैमस्टर कॉम्बैट में जो हमारा डेली साइफर मोर्स कोड है वो बहुत ही सिंपल सा। यहाँ पर आप लोगों ने इसको एक्सेस करने के लिए डेली साइफर के ऊपर आ जाना है और आज के दिन हमारा जो मोर्स कोड है वो है होडल। तो सिंपली यहाँ पर हम लोग अल्फ़ाबेट का कोड बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जो लोग सब्सक्राइब करके कमेंट में मुझे अपना प्रॉफिट पर आवर बताएंगे, तो जिसका प्रॉफिट पर आवर सबसे ज़्यादा होगा उस बंदे को मैं रिप्लाई करूँगा। तो प्रॉफिट पर आवर अपना कमेंट में ज़रूर से बता देना है, ठीक है। तो भाई यहाँ पर आज का मोर्स कोड है होडल। तो एच का जो मोर्स कोड है वो है डॉट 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 डॉट। ओ का मोर्स कोड है डैश डैश डैश। डी का मोर्स कोड है डैश डॉट डॉट डॉट। एल का मोर्स कोड है डॉट डैश डॉट डॉट। इसमें यहाँ पर आपका होल्डर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और इससे आपको आज के दिन जो है 1 मिलियन कॉइंस जो देखने को मिल जाएंगे। तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना।